Welcome to my YouTube channel SK Tool सर्विस एंड रिपेयरिंग सेंटर। आज का यह सवाल है कि सिंगल डोर फ्रिज में जब कूलिंग कॉइल में ऑयल चढ़ जाए तो कैसे निकालें। ये GEM सिंगल डोर फ्रिज है। इसका ये बंदा दिखा दे कि ये कैसे ऑयल निकाल रहा है। ये कूलिंग कॉइल फ्लशिंग हो रहा है। ये कूलिंग कॉइल देखिए, अभी ये निकाल, हाँ, ये ऑयल आ चुका है। देखिए, ये ऑयल चढ़ने की वजह से कूलिंग कॉइल में बराबर कूलिंग नहीं होता है, आइस बराबर नहीं बनता है। ये सब प्रॉब्लमें आते हैं।